हे गाइस, क्या आप हमारे सोलर सिस्टम के सबसे कूल प्लैनेट के बारे में जानना चाहते हैं? इसका नाम है यूरेनस। ये इकलौता ऐसा प्लैनेट है जो अपनी साइड पर घूमता है, मानो ये कोई गेंद हो जो लुढ़क रही हो। इसी वजह से यहाँ का मौसम बहुत अजीब है। आप सोचिए, यहाँ एक तरफ 42 साल तक दिन रहता है और दूसरी तरफ 42 साल तक रात। ये इतना नीला क्यों दिखता है? क्योंकि इसके वातावरण में मीथेन गैस होती है जो इसे ये खूबसूरत रंग देती है। और क्या आप जानते हैं, शनि ग्रह की तरह इसके भी अपने छल्ले रिंग्स हैं जो इसे और भी यूनिक बनाते हैं। तो ये थे यूरेनस के कुछ क्विक फैक्ट्स। ऐसे ही और कमाल की जानकारी के लिए अभी सब्सक्राइब करें।